नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के सेशन में। आज के सेशन में मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी भी ट्रेन की डिटेल्स को आसानी से कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। यानी कि अगर आपको ट्रैवलिंग करने में हो रही है प्रॉब्लम, तो मैं आपको आज एक ऐसी ऐप के बारे में बताने जा रहा हूं जिसमें जो है आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। आप आसानी से ट्रैवल कर सकते हैं अकेले ही। यानी आपको पता रहेगा कि कौन सी ट्रेन किस लोकेशन पे कितने बजे आएगी और वहाँ से कितने बजे जाएगी, और वहाँ से कितनी ट्रेन है दूसरी लोकेशन पे जाने के लिए, और जो है उसकी टाइमिंग क्या है, क्या उसमें डिले तो नहीं है। अगर ट्रेन लेट आ रही है तो उसकी इन्फॉर्मेशन भी आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपको आसानी से इस ऐप से मिल जाएगी। तो इस ऐप का नाम है NTES, नेशनल ट्रेन इंक्वायरी सिस्टम। एंड दोस्तों इसमें आप जो है काफ़ी कुछ कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ कि सबसे पहले अगर आपको पता लगाना है कि एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पे जाना है, तो ट्रेन्स बिटवीन स्टेशंस पे आप जो ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिए। यानी अगर आपको पता लगाना है कि एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए कितनी ट्रेन जो अवेलेबल हैं, तो देखिए मान लीजिए अगर हम हैं न्यू दिल्ली में, तो हम NDLS यहाँ पे सर्च कर देते हैं, और अगर हमें जाना है चंडीगढ़ तो हम यहाँ पे लिख देते हैं चंडीगढ़। तो दोस्तों न्यू दिल्ली से चंडीगढ़ की सारी ट्रेन जो हैं आ जाएंगी जैसे हम गेट ट्रेन्स पे करेंगे क्लिक। तो देखिए दोस्तों ये इस तरह से आ चुकी है। अब मान लीजिए अभी 12:48 हो रखे हैं, तो दोस्तों हम जो है यहाँ पे देखते हैं ये वाली ट्रेन BDTS CDG एक्सप्रेस। तो दोस्तों ये दिल्ली कैंट से जो है 11:54 पे चलती है और चंडीगढ़ 4:20 पे पहुँचती है। तो फिलहाल दोस्तों ये कहाँ है, अगर आपको इसकी लाइव लोकेशन भी जाननी है तो दोस्तों आप ऐसा भी कर सकते हैं। आपको इसके लिए सिर्फ इसका ट्रेन का जो नंबर है वो नोट करना है। देखिए यहाँ पे 22451, और अब ये पीछे जाके जो है इसका यूज़ करना है स्पोर्ट योर ट्रेन में। तो आपको यहाँ पे वो नंबर डाल देना है 22451। एंड जो है आप इसे जो है यहाँ पे स्टेशन से आप कहाँ कहाँ से जो है स्टेशंस जिस जिस स्टेशन से गुजरेगी वो स्टेशन के नाम है। तो मान लीजिए आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं कोई भी, जैसे आनंद जंक्शन जो है आप सेलेक्ट कर लेते हैं और स्टेटस इस ट्रेन का जानना चाहते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे स्टेटस इसका आ चुका है कि इसका जो नेक्स्ट स्टॉपेज है वो बोरीवली होने वाला है। एंड जो है इसमें कोई भी डिले नहीं है, यानी अपने टाइम के अकॉर्डिंग चल रही है। तो इस तरह से आप इसकी लाइव लोकेशन भी जान सकते हैं। एंड आप इसको मैप में भी शो करवाना चाहें तो शो करा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इस ऐप में बीटा वर्जन है, तो आप सिंपली इस इन्फॉर्मेशन से पता लगा सकते हैं कि ट्रेन की जो नेक्स्ट स्टॉपेज है वो कौन सा होने वाला है और ट्रेन में कोई डिले है या नहीं है। तो दोस्तों काफ़ी काम की जो ये ऐप है, एंड आप इससे आसानी से जो है काम कर सकते हैं। आपको आसानी से पता लग जाएगा किसी भी ट्रेन की लोकेशन के बारे में, और काफ़ी अच्छी जानकारी आपको ट्रेन के बारे में मिल जाएगी। तो दोस्तों ये थी NTES एक ऐप जिससे आप इंफॉर्मेशन रख सकते हैं किसी भी ट्रेन की। तो दोस्तों ये काफ़ी जो है इसकी ज़रूरत पड़ सकती है आपको अगर आप अकेले ट्रैवल करते हैं, और काफ़ी इससे आपको मदद मिलेगी। तो दोस्तों अभी के लिए तो इतना ही। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी के लिए धन्यवाद।